चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद उसके बगल में जो बेल का आइकन है प्लीज़ आप इसे ज़रूर प्रेस करें। साथ ही साथ ऑल पर प्रेस करें ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नम्रता भदौरिया, इंडियन यूट्यूबर, और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी सर्दी खांसी जुकाम का घरेलू उपाय। दोस्तों, खांसी जुकाम हर बदलते मौसम के साथ आने वाली समस्या है। खांसी बैक्टीरिया या वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी, साइनस इन्फेक्शन या ठंड के कारण हो सकती है। तो दोस्तों, जब कभी भी आपको सर्दी जुकाम खांसी आपको हो जाए तो आपको डॉक्टर के पास नहीं जाना पड़ेगा। आप सीधे अपने किचन में जाइएगा और इन चीज़ों का उपयोग करिए और खांसी जुकाम सर्दी को दूर भगाइएगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों में शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने लिया है सबसे पहली सामग्री मुलेठी। तो इस मुलेठी में से यानी 2 लकड़ी हैं, इसमें से हम 1 मुलेठी की लकड़ी ले लेंगे। और दोस्तों, आपको मार्केट में पंसारी की दुकान पर मुलेठी का पाउडर भी मिल जाएगा। तो आप चाहें तो मुलेठी का पाउडर ले लें या फिर आप इस टाइप की लकड़ी ले लें। दोस्तों, ये जो मुलेठी है ये कई बीमारियों को दूर करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। ये स्वाद में मीठी होती है। इसमें कैल्शियम, एंटीऑक्सीडेंट, एंटीबायोटिक, प्रोटीन और वसा के गुणों से भरपूर होती है। ये मुलेठी आपकी सर्दी जुकाम खांसी कफ, अगर आपके गले में कफ जमा है या इन्फेक्शन है, ये सब जड़ से ख़त्म कर देगी। इतना इसमें पावर होता है इस मुलेठी में। तो अब इसमें दूसरी सामग्री हम लेंगे काली मिर्च। अब आप इसमें 8 दाने काली मिर्च के डाल दीजिए। और इसके बाद में हमें तीसरी सामग्री इसमें लेना है लौंग। लौंग के हमें नग लेने हैं करीबन 5। आप 5 लौंग से ज़्यादा ना लें। 5 लौंग आपको ये जो फूल दिख रहे हैं लौंग में इस टाइप के लेने हैं टोटल। इन सभी सामग्रियों को लेने के बाद में आप इसका पाउडर बना लें। और तो चलिए मैं इस टाइप से पाउडर बना ले रही हूँ। आप चाहें तो आप इसको ग्राइंड करके पाउडर बना सकते हैं मिक्सी से। तो चलिए मैं इसको इस तरीके से पाउडर बना लूँगी। ये देखिए। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमारा पाउडर बन करके बिल्कुल तैयार हो चुका है। ये देखिए, आपको काफ़ी बारीक पाउडर बनाना है इसका। तो ये देखिए पाउडर बनके तैयार हो चुका है। अब इसको हम कर लेंगे एक बाउल में। दोस्तों, ये जो आज का जो नुस्खा मैं आपको बता रही हूँ, जो दमा के पेशेंट हैं, जिनको श्वास की प्रॉब्लम होती है, वो लोग भी इसका यूज कर सकते हैं। इस नुस्खे को ले सकते हैं। इससे उनको सांस लेने में आराम मिलेगा और उनके फेफड़ों में जो इन्फेक्शन हो जाता है वो इन्फेक्शन को भी ये नुस्खा अच्छा करेगा। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आती हूँ अपनी वीडियो की ओर, यानी कि खांसी जुकाम कफ और सर्दी। तो इससे आप कैसे छुटकारा पा सकते हैं। अब इसमें आप क्या करेंगे, अगर किसी को खांसी भी आ रही है तो वो लोग इसमें काला नमक भी ऐड कर लें। काला नमक आपको मात्र 1 पिंच या 2 पिंच बनाना है। आप अगर इस टाइप से पाउडर को ज़्यादा बना रहे हैं तो इसमें थोड़ा सा नमक और ज़्यादा लगा दें, यानी बढ़ा दें इसमें। तो आप क्या करें, अगर मैंने बोला है अगर किसी को खांसी आ रही तो नमक ऐड करें, अदरवाइज़ अगर खांसी नहीं आ रही है तो इसमें नमक ना डालें। अब इसमें क्या करें, आप इसमें डाल दीजिए 1 चम्मच शहद। दोस्तों, इस नुस्खे को आप ज़रूर ट्राई करना। आप देखेंगे, आप इसको जब पहली बार ही यूज करेंगे, यानी कि 1 खुराक यूज करेंगे, तो आपको उसी में ही फ़ायदा नज़र आएगा, 1 खुराक में ही। तो आप इसमें इस तरीके से 1 चम्मच हनी डाल करके, यानी शहद डाल करके, इसको आप अच्छे से मिक्स करें। आप चाहें तो इस तरीके से पेस्ट को बना करके आप इसको स्टोर भी कर सकते हैं। अब आप स्टोर कितने दिन के लिए कर सकते हैं, मात्र 8 दिन के लिए। 8 दिन के ऊपर बिल्कुल नहीं, 8 दिन आप इसको स्टोर कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप इसको बनाइएगा, इस नुस्खे को तैयार कीजिएगा। अब आप क्या करेंगे, आप इसको खाएंगे कैसे, जैसे किसी आप छोटे बच्चे को दे रहे हैं तो आप छोटे बच्चे को मात्र इतना सा आप दे दें, मात्र इतना सा, इससे ज़्यादा नहीं। इतना सा ही आप छोटे बच्चे को दें, सुबह और शाम। दोपहर में बिल्कुल नहीं, सुबह और शाम 2 टाइम दें। तो दोस्तों, मैं फिर से बता रही हूँ, अगर आप किसी बच्चे को दे रहे हैं, आप प्लीज़ कमेंट करके ना पूछें, क्योंकि मैं रिप्लाई नहीं दे पाती हूँ, मेरे पास इतना टाइम नहीं है। तो आप छोटे बच्चे को दें तो मात्र इतना ही दें, सुबह शाम दोनों टाइम। और कोई बड़ा खा रहा है तो इसको आप आधा टी स्पून आप सुबह दोपहर शाम 3 टाइम आप इस नुस्खे को ले सकते हैं, इसको खा सकते हैं। और इसको खाने के बाद में आपको आधे घंटे तक, यानी 30 मिनट तक आपको पानी नहीं पीना है।
इसको आप मुंह में रखिएगा और इसको धीरे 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 इसको आप, इसका जो जूस है, इसका जो रस है, इसको आप अपनी गले में जाने दीजिए। जब ये धीरे धीरे जो पिघल के अंदर जाएगा आपके, तो ये धीरे धीरे आपके गले का इन्फेक्शन ख़त्म करेगा, आपका जो कफ होगा जमा हुआ कफ को ख़त्म करेगा, कफ को बनाना ही बंद कर देगा। अगर जुकाम में कफ ज़्यादा बन रहा है तो कफ को बनाना ही बंद कर देगा ये नुस्खा। और अगर आपके कफ जमा हुआ है उसको ये पिघला करके बाहर निकाल देगा। आप बस यूज करना, मेरे कहने से कुछ नहीं है, बस आप इस नुस्खे को तैयार करना, इसमें ज़्यादा कोई मेहनत भी नहीं है। आप इसको तैयार करना और इसको यूज करना, जब पहली खुराक खाएंगे तब मुझे कमेंट करना। और दोस्तों बहुत से लोग मुझे कमेंट करते हैं कि आप मैम खा के बताइए, खा के दिखाइए। कोई भी नुस्खा मैं आप लोगों को वीडियो में बताती हूँ तो आप लोग कमेंट करते हैं खा के बताइए। तो दोस्तों आपने वीडियो में देखा होगा, इसमें मैंने 2-3 बार आपको खा के भी दिखा दिया है। ये टेस्ट में बहुत अच्छा है और जो लोग भी इसको खाएंगे बहुत इसको टेस्टी लगेगा और आराम भी करेगा। तो आप इस नुस्खे को, अगर आपको एक दिन में आराम मिल जाए तो इसको खाना बंद कर दें। अदरवाइज़ अगर किसी की ज़्यादा पुराना जुकाम है, किसी हो जाता है 3-4 दिन या 6 दिन पुराना जुकाम है, तो वो थोड़ा और ज़्यादा इसको यूज कर सकते हैं, यानी इस नुस्खे को ले सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।